बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। व्यूवर्स, आज बहुत दिनों के बाद मैं वीडियो अपलोड कर रहा हूँ। जो मेरे पुराने व्यूवर्स हैं वो जानते हैं, मैं रमज़ान में जो है वो कराची से मानसरा गया हुआ था और वहाँ मैंने रमज़ान के रोज़े गुज़ारे। जो बहुत अच्छा मौसम था, वहाँ सर्दी थी। उसके बाद फिर जब वापस कराची आए तो यहाँ पर भागम दौड़ और बहुत सारे काम जो पेंडिंग में थे वो करने थे, वो किए। अब मेरे जो व्यूवर्स हैं उनके बहुत ज़्यादा कमेंट वीडियोस पर आ रहे थे कि मैं वीडियो अपलोड नहीं कर रहा हूँ। तो सोचा कि इस वीडियोस अपलोडिंग के अमल को जारी रखा जाए और फ़ौरी तौर पर एक नई वीडियो अपलोड की जाए। तो बाकी तमाम वीडियोस की तरह आज की वीडियो भी बहुत इन्फॉर्मेटिव होने जा रही है। आप जानते हैं कि जिस तरह मेरे चैनल पर बेशुमार वीडियोस ऐसी हैं जिनमें आप ये जान सकते हैं कि बिफ़ोर बर्थ जो है बेबी की जेंडर को हम कैसे आइडेंटिफ़ाई कर सकते हैं। आज मैं आपके साथ वो इन्फॉर्मेशन शेयर करने जा रहा हूँ जिसके लिए हमारी आवाम बहुत परेशान होती है। ख़ास तौर पर जो माएँ हैं, उनको एक बहुत बड़ी कन्फ्यूजन होती है। हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स बड़े कन्फ्यूज़ होते हैं कि प्रेगनेंसी होने के बाद उसकी हार्ट बीट कब दिखाई देती है, उसका हार्ट कब जो है पंपिंग करना शुरू करता है। तो देखिए, हार्ट बीट तो 5वें हफ्ते से ही अल्ट्रासाउंड में हमें जो है वो दिखाई देना शुरू हो जाती है। लेकिन बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि ये 5 हफ्तों में आपकी रिपोर्ट में नहीं आती। 5 हफ्तों से मुराद क्या है कि आपका जो लास्ट जो मेंस्ट्रुअल पीरियड का जो डे था, वो डे लास्ट टाइम के बाद दोबारा अब आ चुका और उसके बाद मज़ीद 1 हफ़्ता भी गुज़र गया। तो इसको हम 5 वीक्स कहते हैं। अब अगर नहीं आती किसी कंडीशन में हार्ट बीट, तो वो क्या कंडीशन हो सकती है और क्यों नहीं आती? तो उसमें कुछ चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं। एक तो ये है कि हम जो ट्रांस एब्डोमिनल यानी कि पेट के बाहर की तरफ से जो अल्ट्रासाउंड करते हैं, उसमें वो हार्ट बीट बहुत दफ़ा जो है वो मिस हो जाती है। बहुत मामूली नौइयत की होती है तो वो नहीं दिखाई देती। और उसके बाद कुछ जो एब्नॉर्मल कंडीशंस भी होती हैं, उनमें भी ये होता है कि हार्ट बीट नहीं दिखाई देती। तो अब सवाल ये पैदा होता है कि हम कब तक वेट करें अपनी हार्ट बीट के लिए कि वो हार्ट बीट आ जाए और हमें कंफर्म हो जाए कि जो प्रेगनेंसी है वो बिल्कुल अलाइव है और ठीक है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो जो रूटीन में हम रूटीन अल्ट्रासाउंड करवा रहे होते हैं, वो तो 1 मंथ ऊपर भी चला जाता है, यानी कि 8 वीक तक हम जाके देखते हैं। 8वें वीक में हमें जाके पता चलता है कि हाँ जी, हार्ट बीट आ रही है। और अगर कोई एब्नॉर्मल कंडीशन होती है, उसमें फिर हमें 10 वीक्स तक जो है ना लाज़मी वेट करना चाहिए। 10 वीक से पहले जो है वो किसी सूरत में भी हमें वो डीएनसी नहीं करवानी चाहिए। हमें जो प्रेगनेंसी है उसको ज़ाया नहीं करना चाहिए। बहुत कंडीशंस में 10 वीक्स तक बिल्कुल बात क्लियर हो जाती है कि वो कहीं एनेम्ब्रियोनिक प्रेगनेंसी तो नहीं है या वो कहीं मिस्ड अबॉर्शन तो नहीं हुई है। मिस्ड अबॉर्शन और एनेम्ब्रियोनिक प्रेगनेंसी दोनों की वीडियोस ऑलरेडी मेरे चैनल पर मौजूद हैं कि 8-10 हफ्ते गुजर गए और अभी तक आपकी जो प्रेगनेंसी है वो उसका ये पता नहीं चल रहा कि वो ठीक है। तो उस दौरान जो है ना, वो अगर वो नॉर्मल जगह पर प्रेगनेंसी होती है तो 2-3 ही कंडीशंस उसमें इन्वॉल्व होती हैं। या एनेम्ब्रियोनिक प्रेगनेंसी हो सकती है, या मिस्ड अबॉर्शन हो सकती है, या मोलार प्रेगनेंसी हो सकती है, लेकिन उसको भी आइडेंटिफ़ाई कर लिया जाता है अगर वो नॉर्मल लोकेशन पर प्रेगनेंसी है तो। इसलिए हार्ट बीट जो है ना वो 5वें हफ्ते से ही हम उसको देख सकते हैं और 10 हफ्ते तक हमें वेट करना चाहिए। अगर फिर भी हमें हार्ट बीट नज़र ना आए तो फिर हमें जो है ना वो अपने फिजिशियन से, अपने गायनेकोलॉजिस्ट से कंसल्ट करके फिर प्रेगनेंसी को टर्मिनेट करवाना चाहिए, लेकिन उससे पहले नहीं करवाना चाहिए।